दोस्तों एक बार बाहर का ये आप लोग मंजर चेक करें जरा, कितनी यहाँ पर बारिश हो रही है और मौसम ख़राब है। तो मैंने अपने सभी बर्ड्स को कमरे के अंदर रख दिया है, मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये देखें ज़रा, ये मेरा फ्री फ्लाइट वाला केज है। ये तोतियाँ यहाँ पर 2 ही रह गई हैं और ये इस ग्रीन वाली तोती ने तो मेरे ख्याल से अंडे दे दिए हैं, ये भी मैं आपको अगली वीडियो में दिखाऊंगा। और उसके बाद ये देखें, ये मेरी ज़ेब्रा फिंचेस और बाकी नीचे ये बजिस बर्ड्स की कॉलोनी ऑस्ट्रेलियन तोतों की। और उसके अलावा ये ऊपर देखें मेरा मिट्टू और वो कॉकटेल की पूरी फैमिली माशाल्लाह दाना खा रही है। तो दोस्तों इतनी मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाते हैं, आप एक लाइक और फॉलो लाजमी किया करें। इंशाल्लाह मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।